हेलो हेलो, चलो कायरोप्रैक्टर के पास चलते हैं। तो मैंने बेसिक मॉइस्चराइज़र सनस्क्रीन लगा लिया है, मुझे ज़्यादा मेकअप नहीं करना था। बालों को मैंने खुला ही छोड़ा है एंड आई हैव आल्सो वोर्न समथिंग कंफर्टेबल। We reached this place called House of Cure, which is we work for medical practitioners, और हम यहाँ पर आए थे फुल बॉडी अलाइनमेंट के लिए। The doctor was quite good and knowledgeable. पहले से अपॉइंटमेंट लेके जाना होता है। इनका इंस्टाग्राम पेज मैं नीचे टैग कर दूँगी। द कॉस्ट वॉज 3500 पर पर्सन। द एक्सपीरियंस वॉज गुड। मैं गई थी अपने नेक के लिए क्योंकि मेरे कॉलर में बहुत ज़्यादा टेंशन यूजुअली रहता है, बट फॉर माई स्टिफ नेक आई एम गोइंग टू स्टिक टू द मसाजेस। हमने उसके बाद खाया चाय और बन मस्का और वापस आ गए।